गार्डन पे मैंने ब्रोकली लगाई हुई है और ब्रोकली बहुत ही हेल्दी सब्जी होती है। ये कोलेस्ट्रॉल कम करने में, रोग प्रतिरोधक क्षमता बढ़ाने में और दिल को स्वस्थ रखने में बहुत मदद करते हैं। तो चलिए करते हैं आज इसकी हार्वेस्ट। देखिए करते हैं इसकी हार्वेस्ट। देखिए कितना हेल्दी है ये, बहुत प्यारा है। इसको भी पूरा नहीं तोड़ते हैं क्योंकि इसमें अभी और छोटी छोटी, एक पौधे में भी और 2 ब्रोकली आएंगी। ओके, बाय बाय, थैंक यू।